लेकिन ये हत्यारे है कौन और हमारे बारे में कैसे जानते हैं वो? अभी हमारे पास इसकी कोई जानकारी नहीं है, लेकिन पारत का जो ये बता रहा है कि इस स्थिति के पीछे कोई बहुत बड़ा रहस्य छुपा हुआ है। तो क्या करेंगे? अब हमें जवाब देना और बाकी सदस्यों को तैनात कर दो। एक प्रार्थना करें जाने से पहले। तुम बस सुनो। जब हम गेट पे थे तो मुझे लगा सब खत्म। अरे कैसे आप ये हरकतें कर रहे हो हमारे व्यू पॉइंट पे? व्यू पॉइंट को डबल डोर बना दिया आप लोगों ने।